हेलो स्टूडेंट, वेलकम बैक टू आवर ऑनलाइन क्लासरूम की टू सक्सेस। आज मैं इस वीडियो में हिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर राज्य की प्रकृति के 8 मार्क्स के सभी क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करके ये वीडियो आपके लिए लाई हूँ। ये वीडियो सिर्फ हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुँच पाए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।